आज मेरे पास आई थी मेरे से 15 किलोमीटर दूर लालेरा की कॉल। तो मैंने वहाँ पे जाके एक वॉशिंग मशीन को चेक किया। तो उसमें कस्टमर बता रहा है कि भैया हमारा टाइमर नहीं चल रहा है, तो आप टाइमर डाल दो। तो मैंने जाके चेक किया तो इसमें इसकी नोब, टाइमर की नोब ख़राब थी। तो मैंने उस नोब को, स्पिन वाली नोब को हटा के वॉश टाइमर में लगा दिया और वॉशिंग मशीन को चालू कर दिया। क्योंकि अभी थोड़ी गर्मियाँ स्टार्ट हो गई है तो कपड़े तो बाहर ही सूख जाएंगे, लेकिन धोना ज़रूरी था। तो उन्होंने बोला भैया ये नोब अब की बार लेके आना और हमारा काम कंप्लीट करके जाना। तो मैंने ये देखिए ये नोब तो साथ में ले लिए और वॉशिंग मशीन को पूरी सही तरीके से चला के चेक करवा दिया है।